सत श्री अकाल जी। अज आपां करन लगे अपना ब्लॉग स्टार्ट। पहला हुण आपां ब्लॉग ही बनाया करने आ। स्नैपचैट भी चला ली, इंस्टा भी चला लिया। मैं कहा हुण यूट्यूब वाल नूं भी आ जाइए, बथेरी जनता चलाउंदी, आपां भी बना के देख लीए की सप्प निकलदा। ते अब्बल तां बथेरिਆਂ ने देखिया मॉडरेटर अपना। बाकी आपां होर भी वीडियो अपलोड करांगे इहदियां पुरानियां भी। ते बाकी हुण तां नवीं तां अपडेट आपां ब्लॉग हरेक पाई दिया करन। तो जिद्दां हुण सीजन आ गया आ तो आपां टायर बदलने सिक्के दे। ये फिर हुण सीजन करके औखा हुंदा ना खेतां च। एक तां जे बदलने, नाल दी नाल अपडेट दिंदे रवांगे। तो टायर लै आंदे सी ते माड़ा जिहा पानी मारता, गंदे बहुत सी। बस जैक भी लाता है। हुण आपां समान लिआंदा बदलदे आ हुण। मैं फिर गली दे न्याणे लैके आया, मैं कहा चलो टायर खलाओ, हैल्प कराउंदे अपनी पूरी। ये बस खुल गए हुण ओह् वाले पाउणे आ। चल आ इदां नहीं, थल्लेओ थल्लेओ खिच्च साइड तो। हुण इन्हां नूं दस्सिआ, हुण लाऊगे। हाँ तेरे जेह्ड़ा टायर ही आ मामा। चल रख दे इत्थे, दूजा चक के लिआ। टायर पैंदा नहीं सी, चक नहीं हुंदा सी। मैं कहा जैकेट ऑन करो। हुण जैकेट ऑन करन लगे गभरू। हुण तुहानूं दिखाउने आ किद्दां लगदे आ। इधर एडा, उधर इन्ना गा। लो जी, एक साइड दा पै गया है, चेंज करता है। हुण थोड़ा होर तो लगदा है, एक साइड को लगदा नहीं, एक साइड किड्डा ही आ। साडा हैल्पर संघदा कैमरे तो। लो जी, टायर के दोनों साइड पे हुण आपां तुहानूं उत्तों व्यू दिखाउने आ किद्दां दा। चेक करो। हाल तो बाहर नूं थोड़े पाए आ जी, अंदर नूं पाउंदे दिखणे नहीं जिद्दां करके। आओ पहले आ, बहुत फर्क है दोनों च। लो जी, टायर हो गए चेंज। ते अज दा ब्लॉग हुण आपां इत्थे ही बंद करदे आं ते अगले ब्लॉग च हुण मिलदे आं जल्दी। और रख दित्ते आ। Yeah.